वेलकम फ्रेंड, मॉडिफाइड बाइक पॉइंट पे। देखिए, ये एक बाइक आलम किट है। इसका मैनुअल बुक हो गया। ये है हमारा बाइक का किट। और ये इसका वायरिंग, ये है इसका वायरिंग जो कि इसका साथ में आता है। और ये वाला है इसका राफ जो कि इसका प्राइस है। इसमें तो प्राइस दिखाया नहीं है, ये प्रीपेड परसों था। हम आपको प्राइस क्लिक करके साइड से दिखा देंगे। देखिए, इसका कुछ सेंसर आता है इसका साथ में। इसका वायरिंग हार्नेस 2 पीस में दिया जाता है, एक ब्लैंक वाला। इसको हमको इसको काटना पड़ेगा, चाबी वाला के पास लेके जाने के बाद। ये जो है इस बाइक का ओरिजिनल की है। इसे हम साइड में रख देते हैं। ये इसका मैनुअल बुक हो गया। कनेक्शन का बारे में इसमें लिखा हुआ रहता है, इसको भी साइड में रख देंगे। और ये है इसका ओरिजिनल की जो कि बैटरी इसमें डाला हुआ है, कंपनी से बैटरी डाल के आता है। ये हो गया लॉक, अनलॉक। और ये इसका जो आलम का है, यानी कि कोई आपका बाइक का पास होगा तो बजेगा। और ये इसका 2 बार प्रेस करेंगे तो ये स्टार्ट होगा। इसका पार्ट 2 में हम एक तो इसी वीडियो में लिंक कर देंगे। रखते हैं, बाय।